अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लाया हूँ टेक्नो स्पार्क 6 दुओ। इसमें मेरे पास अभी आया है, ये स्टेप चेंज हुई है और साउंड प्रॉब्लम है। अक्सर इसमें ये मामूमन ये प्रॉब्लम आती है, चार्जिंग जैक, माइक, साउंड या सिग्नल कुछ भी हो सकता है, आपके पास आएगा और ये इसमें प्रॉब्लम होगी। और या तो आप खुद इसकी स्टेप चेंज करेंगे, ये जो सब बोर्ड है या चेंज हुआ आएगा, लेकिन उसके बावजूद भी साउंड नहीं आ रहा। उसकी बड़ी वजह क्या है वो वीडियो को एंड तक देखें, मैं आपको बताता हूँ। इसकी आप देख सकते हैं 5 पिन्स हैं हैंड फ्री जैक में, जो बिल्कुल ओपन हैं, जो ग्राउंड से टच हो रही हैं। इसको हम यहाँ रख के चेक करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि उसको ग्राउंड से टच होने में कोई भी इस प्रोटेक्शन नहीं लगी, और जिसकी वजह से वो ग्राउंड से टच हो रही हैं। तो इसकी जो शॉर्टेज है, इसकी वजह से ये हैंड फ्री मोड पे जाता है और इसमें दोबारा से साउंड बंद हो जाता है। यहाँ ये टच हो जाती है, इसकी ये 5 पिनें यहाँ टच हो जाती हैं। इसी वजह से इसका EN का सिग्नल भी उड़ जाता है। EN जो इसकी EN की लाइन है वो अक्सर जल जाती है। उसकी जो लाइन, वो मैं आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगा कि किस तरीके से जलती है। और ये देख सकते हैं आप, ये इसकी ओरिजिनल रिबन है और फ्लेक्स है, जिस पे टेप लगा हुआ है ताकि वो नीचे शॉर्ट ना करे। ठीक है, तो इसी तरीके से आपने इसकी जो लोकल है इस पे भी टेप लगा देना। स्क्वाश टेप लगा दें, पेपर टेप लगा दें, या जो भी आपके पास अवेलेबल हो, कोई भी टेप आप लगा सकते हैं इसको सेव करने के लिए। और इसकी साइडों से फिर कटिंग कर दें, जितनी ज़रूरत है उतनी लगाएं। तो मैंने सिर्फ वीडियो बनाने के लिए आपको लगा के दिखाई है। ठीक है, अगर नहीं लगाएंगे तो फिर आपके भी मोबाइल का ये हाल होगा। ये देख सकते हैं, इसकी एक लाइन पूरी जल चुकी थी जिसे मैंने जंपर किया है। ये ज़रूरी लाइन है साउंड। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।